ये हम आपको दिखा रहे हैं दूसरा फेस हमारे प्रोजेक्ट का। ये फेस 2 है, अभी आप देख सकते हैं। देखिए पूरे सेफ्टी के साथ काम हो रहा है, सारे लेबरों ने हेलमेट पहन रखी है, कोई भी आपको बिना हेलमेट के दिखेगा नहीं। ये देखिए हमारे दोनों टावर। ये शटरिंग क्या चीज़ की है सर? ये प्लास्टिक की है, फाइबर की है। हाँ ये कुछ पोर्शन ये पहले किसी साइड से लेके आए थे। अच्छा, टीवी में यूज हो रही है। हाँ ठीक है, इसका इस्तेमाल भी हो जाएगा।